السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تعالى في الكتاب المجيد والفرقان الحميد: شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حضرات گرامی، اللہ تعالی سورہ شورا کی اس آیت کریمہ میں دین کے قیام یا دین کی اقامت سے متعلق یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اے مسلمانوں، شرع علکم من الدین، دین میں تم پر یہ چیز لازم قرار دے دی گئی ہے، اس کی وصیت کر دی گئی ہے، یہ چیز مقرر کر دی گئی ہے. شرع علکم من الدین ما وصینا بہ نوح، یعنی جس چیز کی وصیت ہم نے نوح کو کی تھی. والذی اوحینا الیک، اور اے نبی جس کی وحی ہم نے آپ کے سینے پر کر دی تھی. وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ان نقیم الدین، اور اسی امر کی وضاحت، اسی امر کی صراحت ہم نے حضرت ابراہیم کو کی تھی، اور حضرت موسیٰ کو کی تھی، اور حضرت عیسیٰ کو بھی کی تھی کہ تم دین کو قائم کرو. یہ دین کو قائم کرو یا دین کو اختیار کرو یا دین کو اپنی زندگی میں شامل کرو یا اس کو اپنی زندگی میں داخل کرو، اسی پر ہم کو آج وضاحت کرنا ہے کہ اس کا اصلی ترجمہ کیا ہونا چاہیے، کیا کیا گیا ہے اور کیا سمجھا گیا ہے. حضرات گرامی، یہ وہ آیت کریمہ ہے کہ جس کو بنیاد بنا کر جماعت اسلامی اور الاخوان المسلمون نے ساری دنیا کے مسلمانوں کو مشکل میں ڈال دیا ہے، اور ساری امت میں از اول تا آخر پوری دنیا میں شور و شر اور ہنگامہ محشر بپا ہے. اختلافات کا ایک سمندر جو ہے موجزن ہے. اس کا ترجمہ جو ہے اردو زبان میں کیا گیا، پورا رکھنا، پوری دشواری جو پیش آئی ہے اسی اردو کے ترجمے کی بنیاد پر آئی ہے، یا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا ترجمہ جو ہے کہ اس کی وضاحت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ تم دین قائم کرو. اقیم الدین یعنی اقامہ، یقیم و اقامہ یعنی اقامت جو ہے، یعنی قائم کرو. تو اس کے اصل معنی عربی زبان میں کیا ہوتے ہیں، علماء نے اور ماہرین لغت نے کیا لیے ہیں، اردو دا طبقے نے کیا لیے ہیں، اور شاہ ولی اللہ نے جو لیا تھا کہ تم دین قائم کرو، لیکن دوسرے علماء نے دین اختیار کرو، دین کو قبول کرو، دین پر عمل کرو، دین کو اپنی زندگی میں شامل کرو، دین کو اپنی زندگی میں داخل کرو، یہ مفہوم ثابت کیا ہے. اور اقیم الدین کی اس وضاحت کو انہوں نے قرآن عظیم کی دوسری آیت سے ثابت کیا ہے، اور انشاءاللہ ہم احادیث سے ثابت کریں گے. جماعت اسلامی کے جو ماہرین ہیں ان لوگوں نے ان نقیم الدین کی وضاحت کے تعلق سے اپنے ویڈیوز میں، اپنی بکس میں کیا ہوگا، انشاءاللہ ہم ان قریب جو ہے وہ پیش کرنے والے ہیں. الگ سے ایک ویڈیو بنائیں گے، اس میں بتائیں گے کہ ان کے علماء نے کن مفسرین سے اس کی تفسیری روایات کو نقل کیا ہے کہ جنہوں نے دین کے قیام سے مراد جو ہے جہاد لیا ہے، اسلامی اسٹیٹ لیا ہے، اسلامی حکومت لیا ہے، اسلام کا نظام سیاسی لیا ہے، اسلام کا قانون شرعی لیا ہے، کیا لیا ہے، وہ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے بعد میں. لیکن اقامہ، یقیم و اقامہ، ان نقیم الدین، کہ تم دین قائم کرو، ایک بار ہم ترجمہ پھر کرتے ہیں تاکہ آسانی ہو فہم کے اندر میں. اللہ فرماتا ہے کہ اے امت محمدیہ، ہم نے تم پر مقرر کر دیا ہے، شرع لکم، ہم نے تم کو دین میں
तुम पर ये अम्र जो है मुकद्दर कर दिया है, मुकर्रर कर दिया है या लाजिम कर दिया है, जैसे हमने हज़रत नूह को लाजिम कर दिया था, या हमने जैसे नूह को जो है जिसकी वसीयत की थी, और ऐ नबी जैसे हमने आप पर वही नाजिल की थी, और जैसे हज़रत इब्राहीम, हज़रत मूसा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी हमने मुकर्रर कर दिया था, या उनसे कह दिया था, या उनको वसीयत कर दी थी कि तुम दीन को कायम करो। तो उर्दू दा तबके ने दीन को कायम करो कह दिया। मैं कहता हूँ अगर दीन को कायम करो भी कह दिया हो, और शाह वलीउल्लाह ने यही तर्जुमा किया है दीन कायम करो, इस कायम करो का मतलब ये नहीं कि दीन कोई शय है उसको उठा करके नाफिज कर दिया, दीन को उठाया और दीन को जारी कर दिया। यहाँ पर दीन को नाफिज करो, दीन को जारी करो, दीन को कायम करो के मुकाबले में दीन को इख्तियार करो, दीन को कबूल करो, दीन को मानो, दीन को ज़िंदगी में शामिल करो, दीन को ज़िंदगी में दाखिल करो, दीन पर अमल पैरा हो। दीन की इकामत का मतलब यहाँ पर ये लिया जाएगा। जिन लोगों ने दीन को कायम करो कहा, उनका मतलब भी यही था कि दीन को अमलन इख्तियार करो। जैसे शाह वलीउल्लाह ने कहा दीन कायम करो, तो अकीमुस्सलात जिस तरह यहाँ अल्लाह ने कहा अल अकीमुद्दीन कि तुम दीन कायम करो, तो दीन कोई ऐसी चीज़ है कि उसे कायम खड़ा किया जाएगा, कि रखा हुआ है उठा के रख दिया तो कायम हो गया, कायम कर दिया नहीं। चलिए हम इसी लफ्ज़ अकीमू को जो है एक और मकाम से पेश करते हैं। अल्लाह जावदा फरमाता है अकीमुस्सलाह व आतुज़्ज़काह, तुम नमाज को कायम करो और ज़कात को कायम करो। तो नमाज की इकामत या नमाज का क़याम का मतलब क्या है, नमाज को कायम करो का मतलब क्या है, नमाज को हमें कायम करना है, नमाज को नाफिज करना है उठा करके, नमाज कोई शय है, कोई चीज़ है, या कोई ऐसा अमल है मादी को उठा के रख दिया और नाफिज कर दिया नहीं। नमाज को कायम करने का मतलब है नमाज को इख्तियार कर लेना, नमाज को ज़िंदगी में शामिल कर लेना, नमाज को अपने लैलो नहार में, अपनी रात और दिन में अपने अमल के तौर पर दाखिल कर लेना, अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेना, हमेशा नमाज का अहतमाम करना, सही वजू, सही गुस्ल करना, सही वक्त पर नमाज पढ़ना, नमाज बाजमात पढ़ना, अल्लाह के रसूल की हदीस के मुताबिक पढ़ना, सल्लू कमा राय तुमूनी उसल्ली, तुम ऐसे पढ़ो नमाज को जैसे तुम मुझे पढ़ता हुआ देखते हो। अल्लाह के रसूल की हदीस बुखारी की है कि सल्लू कमा राय तुमूनी उसल्ली, ए मुसलमानों तुम ऐसे पढ़ो नमाज जैसे तुम मुझे पढ़ता हुआ देखते हो। पढ़ो का मतलब है अकीमू, कुरान अजीम में अल्लाह ने कहा अकीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, और यहाँ नबी ने क्या फरमाया सल्लू, तुम नमाज पढ़ो यानी नमाज कायम करो। तो यहाँ अकीमू और सल्लू जो है एक ही माना में आ रहे हैं। तो नमाज की इकामत का और नमाज के क़याम का मतलब क्या है, नमाज को कायम करना है मतलब उसको इख्तियार करना है, उसको फ़र्ज मानकर ज़िंदगी में शामिल करना है। तो अकीमुद्दीन का मतलब जो है दीन कायम करो का मतलब ये नहीं कि दीन नाफिस करो, दीन को जारी करो, दीन को सारी दुनिया पर थोप दो, सारे मुसलमानों पर पूरे दीन को, उस दीन में वाजिब भी है मुस्तहब भी है, हैं वाजिब भी है मुस्तहब भी है, मकरूह भी है, हलाल भी है, हराम भी है, अच्छी चीज़ें भी हैं, इख्तियारी चीज़ें भी हैं, ज़ाती चीज़ें भी हैं, प्राइवेट चीज़ें भी हैं, लाजिम चीज़ें भी हैं, गैर लाजिम चीज़ें भी हैं, मुस्तहबात मुस्तहबात भी हैं, करो तो फ़ायदा है न करो तो कोई बात, ऐसी चीज़ें में चीज़ें में जो इख्तियारी हैं, करो तो फ़ायदा है न करो तो कोई हर्ज नहीं है। तो आप पूरे दीन को अगर एक साथ नाफिज कर देंगे और पूरे दीन की इकामत को लाजिम और वाजिब करार दे देंगे और उसको तर्क करने वाले को काफिर करार दे देंगे, बागी करार दे देंगे, इसका मतलब ये पूरा दीन वाजिब है, जबकि दीन पूरा वाजिब नहीं है, उसमें मुस्तहब भी है, वाजिब भी है, मकरूह भी है, इख्तियारी उमूर भी हैं, गैर इख्तियारी उमूर भी हैं, मुस्तहबात भी हैं, करो तो फ़ायदा है न करो तो इख्तियार है, हैं
ऐसे बहुत से आइटम हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जो प्राइवेट हैं, करो तो अच्छी बात है, मुस्तहसन है, मुस्तहब है, और न करो तो कोई दारोगीर नहीं, कोई पकड़ नहीं। तो मैं कहता हूँ जब दीन में तमाम चीज़ें शामिल हैं तो पूरे दीन को जो है स्टेट के मातहत कैसे कायम किया जा सकता है। रियासत के ज़िम्मे अगर पूरा दीन दे दिया जाएगा तो रियासत जो है वो मुसलमानों को अपना ग़ुलाम बना देगी, और जिन मुल्कों में दीन के माना ये समझे गए हैं वो हुकूमतें जो हैं, तालिबान जो हैं और दीगर लोग जो हैं, वो पूरे दीन को जो है मुसलमानों के दाखिली और ज़ाती और इख्तियारी ज़िंदगी के जोन में घुस करके वहाँ पर भी दीन नाफिज कर रहे हैं, वहाँ पर भी उनको मजबूर कर रहे हैं। नॉर्थ कोरिया में क्या नाम है उसका आबिद है, किम जाऊन जो है नॉर्थ कोरिया का जो डिक्टेटर है वो क्या है, वो वहाँ के इंसानों को, अपने मुल्क के बाशिंदों को इस हद तक ग़ुलाम बना लिया है कि वो कहता है कि हेयर स्टाइल भी ऐसे होंगे। हुकूमत जो है हेयर स्टाइल जो है बनाकर जारी करती है कि ये हेयर स्टाइल जो है रखो और ये हेयर स्टाइल मत रखना, ऐसे रंग के कपड़े पहनो, जीन्स मत पहनना। आम बंदे वहाँ पर ड्राइविंग नहीं कर सकते हैं, कारें आम लोग नहीं चला सकते हैं, हुकूमत का एक ख़ास तबका जो चला सकता है। तमाम बिल्डिंगों के रंग ऐसे होंगे, ये रंग नहीं चलेगा, कपड़े ऐसे पहनना पड़ेंगे, खाने में ऐसा खाना खाना पड़ेगा। यानी इतना ग़ुलाम बना लिया इस फासिस्ट हुकूमत ने अपने बाशिंदों को कि खाना पीना तक हराम कर दिया, उनकी सांसों पर कब्ज़ा कर लिया नॉर्थ कोरिया के जो है डिक्टेटर ने, जालिम ने। तो उसने दीन को, यानी अपने दीन को इस हद तक जारी कर दिया कि उनके ज़ाती और इख्तियारी और उनके तमाम अपने ज़ाती प्राइवेट ज़िंदगी के जोन में घुस गया, वो उनको मजबूर कर दिया, और नॉर्थ कोरिया के लोग सिसक सिसक कर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अभी 20 मिनट पहले मुझको आबिद ने, जो ये हमारे वीडियो मेंटेन करते हैं, जो मेरे शागिर्द हैं और सब उन्हीं के हाथ में है माशाल्लाह, वो साइंस के तालिब इल्म हैं, उन्होंने मुझे वो वीडियो मंगवाया किसी से और सुनवाया। उसमें मौलाना मौदूदी के जो बेटे हैं वो फरमाते हैं उनकी आवाज़ में कि जिस वक्त हिंदुस्तान में आज़ादी के लिए जिद्दोजहद हो रही थी तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के पास मौलाना अबुल आला मौदूदी ने अपनी एक दस्तावेज़ पेश की, एक डॉक्यूमेंट पेश किया और कहा कि मैं चाहता हूँ एक जमात कायम करूँ और जमात का दस्तूर भी मैं साथ लाया हूँ। कहा कि आज नहीं, कल इंशाल्लाह मैं बताऊँगा, और वो शायद गालिबन वो कागज़ ले लिए। और अगले दिन जब मुलाकात हुई तो अबुल कलाम आज़ाद ने मौलाना अबुल आला मौदूदी से कहा, ये इसके रावी कौन है इस रवायत के, मौलाना अबुल आला मौदूदी के बेटे फरजंद अर्जमंद जो हैं, अर्जमंद हैं कि नहीं मुझे नहीं मालूम है, उनके फरजंद वो फरमाते हैं कि अबुल आला मौदूदी यानी मेरे वालिद ने जब अबुल कलाम आज़ाद को दस्तावेज़ दी, वो कागजात दिए कि जिस किस्म का दीन वो चाहते हैं नाफिज करना, तो उन्होंने मुताला किया अबुल कलाम आज़ाद ने और कहा, अगले दिन क्या कहा, कहे अबुल आला मौदूदी साहिब, आपने जिन खतूत पर इस्लामी तालीमात और इस्लामी निज़ाम का खाका पेश किया है और जिस तरीक़े पर आप इसका निफास चाहते हैं वो इस कबील का है, इस अंदाज का है कि इससे एक फासिस्ट निज़ाम कायम हो सकता है, एक ज़ालिमो जाबिर और एक फैशिज़म जो है निज़ाम कायम हो सकता है, यानी जाबिराना काहिराना निज़ाम कायम हो सकता है, जैसा कि नॉर्थ कोरिया का है, हिटलर का था, नेपोलियन का था। तो बोलिए आप, अबुल आला मौदूदी के बेटे ने ये खबर दी है और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की नज़रों में अबुल आला मौदूदी का वो निज़ाम जिसको वो इकामत दीन कहते हैं, जिसको वो इस्लाम का सियासी निज़ाम कहते हैं, इस्लाम का निज़ाम हुकूमत करार देते हैं, या कभी पहले जो है हुकूमत इलाहिया करार दिया था, ये निज़ाम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की नज़रों में कैसा है, एक फैशिस्ट हुकूमत का है, एक ज़ालिमो जाबिरो काहिर ममलिकत कायम हो सकती है, यानी सोचिए आप। तो मौलाना मौदूदी जो हैं और इख्वानुल मुस्लिमून के जो लोग हैं जो निज़ाम कायम करना चाहते हैं, वो इतना ज़ालिमाना इतना जाबराना है कि मुसलमानों के और इंसानों के दाखिली और ज़ाती और प्राइवेट जोन में घुस करके दीन कायम करेंगे। कल जब ये गालिब होंगे ना
तो ये सबसे पहले अहले हदीसों को जो है मश्क सितम बनाएंगे कि भाई ये लोग तौहीद की बातें करते हैं, रद्द बिदात और रद्द शिर्क की बात करते हैं, ये इख्तलाफ की बात करते हैं, इफ्तराक़ उम्मत की बात करते हैं। मैं ये कह रहा था कि अबुल आला मौदूदी और जमात इस्लामी के तमाम लोग और इख्वानी जो दीन समझे हैं कि दीन ये है, वो दीन कैसा है? अबुल कलाम आज़ाद की नज़रों में फैशिज़म है, यानी जाबिरो ज़ालिमो काहिर निज़ाम है। और जैसे कि हिटलर का था और जैसे कि नॉर्थ कोरिया के तानाशाह का है, तो मैं वही कहता हूँ ये दीन का फहम इतना आसान नहीं। उलमा ने अकीमुद्दीन का मतलब ये नहीं लिया कि दीन को कायम करना है, दीन को जारी करना है, दीन का निफास करना है। दीन कोई ऐसी शय नहीं कि रखी हुई है, उठाया, खड़ा कर दिया और जारी कर दिया, नहीं। अंबिया ने इस दीन की वजाहत की है, तौहीद की इकामत की है, दावत तौहीद दी है, तरदीद शिर्क किया है, रद्द बिदात किया है और तागूती निज़ाम का खात्मा किया है और शिर्क की मजम्मत की है, तौहीद की वजाहत की है, तौहीद की इकामत की है और अल्लाह के बंदों को दावत पेश की है। जबरन निज़ाम कायम नहीं किया उन लोगों ने, हैं? लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुमको तुम्हारा दीन, हमको हमारा दीन। किसी भी इंसान के दिल पर हम जालिम और जाबिर और काहिर बनकर कैसे मसल्लत हो सकते हैं? हमको दावत पेश करना है। अगर आपका दिल खालिस है, आपकी रूह बेदार है, आपका ज़मीर बेदार है, पाकीज़ा है, अल्लाह की मंशा है, अल्लाह चाहता है कि वो इस्लाम कबूल कर ले, दावत कबूल की जाएगी। इंसान के बस की बात नहीं। लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, ए नबी आप दारोगा नहीं हैं, आप दारोगा नहीं हैं। आपका काम जो है बयान कर देना है। बयान करने के बाद में अगर सामने का आदमी मध्य मुकाबिल अलग रकम जो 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 लोग हैं अगर वो कबूल करते हैं तो माशाअल्लाह, कबूल नहीं करते हैं तो हम क्या कर सकते हैं? हम दावत तौहीद पेश करेंगे। तो दीन की इकामत का जो सेंस और जो मफहूम जमात इस्लामी समझी है और अबुल आला मौदूदी समझे हैं कि दीन ऐसी शय है कि उठाया और जारी कर दिया, ये मतलब नहीं। अकीमुद्दीन का मतलब है कि दीन की जो बातें इस्लाम में हैं उनको ज़िंदगी में शामिल किया जाए, ज़िंदगी में दाखिल किया जाए, उस दीन पर अमल किया जाए। जी हाँ, ये मतलब नहीं कि उसको जारी किया जाए पूरे के पूरे दीन को। उस दीन में वाजिब भी है, मुस्तहब भी है, इख्तियारी भी है, गैर इख्तियारी चीज़ें भी हैं, प्राइवेट चीज़ें भी हैं, हैं मुस्तहसन चीज़ें भी हैं, हलाल भी है, हराम भी है, तमाम कैटेगरीज की चीज़ें उसके अंदर में हैं। उनको हम जारी कैसे कर सकते हैं? दीन कोई ऐसी शय नहीं कि पूरी पूरा का पूरा दीन जो है, अगर हम पूरे के पूरे दीन को स्टेट की जागीर और स्टेट की मिल्कियत मान लें तो इसका मतलब यह है कि स्टेट जो है इंसानों के दाखली और उसके अंदरूनी और उसके ज़ाती जोन में घुस करके भी उस दीन के निफास करेगी, जैसा कि दुनिया के बहुत से मुल्कों में हो रहा है कि इंसानों के ज़ाती इख्तियारी और प्राइवेट मामलात में भी जो है दखल दर बाखुलात किया जा रहा है। जैसे कि नॉर्थ कोरिया में लिबास और हेयर स्टाइल भी मजबूर किया जाता है कि ऐसा रखना है, मकानों का रंग ऐसा होगा, तमाम इंसान गाड़ी नहीं चला पाएंगे। और जिंदगी बहुत लंबी तफसील है, आप देखते हैं यूट्यूब के अंदर में तफसील से आया है। मैं ये कह रहा था कि जो मौदूदी और इख्वानी और जमात इस्लामी के लोग जो कहते हैं अन अकीमुद्दीन, उस अकीमों का मतलब जो है कायम करो, अकैम यकीम व इकामा का मतलब ये नहीं कि उसको कायम करना है, जारी करना है, नाफिस करना है, बल्कि अरबी ज़ुबान में इकामत का मतलब है इख्तियार कर लेना, उसको ज़िंदगी में शामिल कर लेना, अपनी हयात में दाखिल कर लेना, उस पर मुदावमत के साथ अमल करना, तसलसल और दवामो सिबात के साथ उन अहकामो फरामीन पर अल्लाह के दीन पर अमल करना, उसको ज़िंदगी में दाखिल करना, इसका ये मतलब है। ये मतलब नहीं कि उसको कायम करना यानी उसको नाफिस करना और जारी करना, ये मतलब हरगिज़ नहीं है। और गामदी साहिब ने जो है बहुत शानदार बात कही है। गामदी साहिब से हमें इख्तलाफ है, उन्होंने बहुत से मसाइल में गलती की है, लेकिन इस बात का इनकार नहीं कर सकते हैं
कि गामदी एक बहुत ही बड़ा मुदब्बिर, एक ही बहुत ही बड़ा मुफक्किर है, और उनकी जो परेशानी है वो यह है कि वो फराही को मानने वाले हैं। हमीदुद्दीन फराही, अमीन अहसन इसलाही और मौलाना मौदूदी के मानने वाले हैं। ये और बात है कि वो इतने बड़े मुफक्किर हैं कि उन्होंने मौलाना मौदूदी और जमात इस्लामी के अकाबरीन से पंगा लिया है और अकीमुद्दीन की वजाहत इतने अच्छे अंदाज़ में की है कि वो फरमाते हैं कि अरबी ज़ुबान का, और ये दलील है, वो उनका फरमान नहीं है ये कि आप कहें कि गामदी की बात को आप पेश कर रहे हैं। गामदी ने जो दलील पेश की है वो हक़ है और कुरान व हदीस से मुस्तंबत और मुस्तखरज है। गामदी साहब ने अरबी ज़ुबान की लुगत के हवाले से ये साबित किया है और कुरान अज़ीम की दो आयतों से, आयतें बहुत सी हैं हमारे पास भी, लेकिन उन्होंने दो आयतें पेश की हैं वो हम पेश करेंगे, उससे साबित किया है कि इकामत का मतलब जो है अकीमू का, अकैमा अकैमा अकामू, अकामत अकामता अकमना, और युकीमो युकीमान युकीमूना, ये जो गर्दान है इसका मतलब है ज़िंदगी में इख्तियार कर लेना, ज़िंदगी में शामिल कर लेना, किसी बात पर अमल करना, किसी चीज़ को अपने हयात में शामिल कर लेना। तो अकामा युकीमो इकामा का मतलब जो है अगर वो ठोस चीज़ों के साथ में है, अगर वो मादी और ठोस चीज़ों से मुतालिक है तो अकीमू जो है वहाँ पर जो है उसका दूसरा मतलब होगा, और अगर वो ख्याली फिक्री और नज़री और एतकादी चीज़ों से मुतालिक है, अकीमू का मतलब जो है अकामा युकीमु इकामा जो है ये एक फ़ेल है अरबी ज़ुबान का, तो अगर ये फ़ेल के बाद जो मफूल आ रहा है, ऑब्जेक्ट आ रहा है, जो मफाइल आ रहे हैं, ऑब्जेक्ट कर्म जो आ रहे हैं, भाई आप ग्रामर पढ़ी है कि नहीं पढ़ी आपने, भाई सब्जेक्ट प्लस वो प्लस ऑब्जेक्ट, पहले सब्जेक्ट क्या था, ही रोट अ लेटर, तो ही सब्जेक्ट है, रोट ये वर्ब वो है, वर्ब सेकंड है ये, और क्या लिखा उसने, अ लेटर, तो लेटर जो है ऑब्जेक्ट हो गया हिंदी में, कर्ता क्रिया कर्म। तो अगर किसी चीज़ का कर्म यानी अकीमों के बाद में अगर कोई मादी हकीकत है तो उसका मतलब कायम करना लिया जाएगा, और अगर अकीमों के बाद ख्याली नज़री इल्मी एतकादी हैं फिक्री ऐसी चीज़ें हैं, गैर महसूस चीज़ें हैं, तो इसका मतलब होगा उसको शामिल करना, उसको अपनी ज़िंदगी में दाखिल करना, उसको अपनी ज़िंदगी का लाए अमल बना लेना, ये मतलब लिया जाएगा। तो दीन जो है कोई ठोस चीज़ नहीं है, दीन जो है अहकाम व फरामीन का एक मजमूआ है, अल्लाह के अहकाम का, अल्लाह के फरामीन का, नबी करीम की आदात व अतवार का, अल्लाह के रसूल की अहदीस का, अल्लाह के रसूल के आमाल का, ये एक इल्मी नज़री फिक्री है और दिमागी चीज़ है, ये कोई ठोस और मादी चीज़ नहीं। तो अकामा के बाद में अगर उसके मफाइल जो उसके ऑब्जेक्ट हैं, जो कर्म जो हैं, अगर वो इल्मी और बसरी और नज़री और एतकादी हैं तो फिर इसका मतलब है उसे कबूल कर लेना, उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेना, उस पर अमल करना, ये मतलब लिया जाएगा। तो अकीमुद्दीन का मतलब जो है इस एतबार से ये होगा कि दीन को अपनी ज़िंदगी में शामिल करो, दीन के अहकाम को अपनी हयात में जारी करो, उनको इख्तियार कर लो, दीन की इकामत का मतलब यहाँ पर ये लिया जाएगा। और अगर तंबू खड़ा करना है, खेमा खड़ा करना है, तो खेमा जो है मादी है, तो दीन को खेमे को कायम करो, तो खेमा जो है मादी चीज़ है, तो खेमे को कायम। डॉक्टर इसरार ने अपने किसी वीडियो में जो है इसका ज़िक्र किया है, दीनी क्लब जो है आप याद रखिए, डॉक्टर इसरार का दीनी क्लब, उसको आप टाइप कीजिए यूट्यूब के अंदर में तो उनके आ जाएंगे, उसमें से किसी एक वीडियो में उन्होंने कहा कि अगर खेमा जो है खड़ा है तो उसको आप बचाइए, उसको कायम रखिए, और अगर गिर जाए या कायम ही नहीं है तो कायम कीजिए, अगर कायम नहीं है तो कायम कीजिए, और जब कायम हो जाए तो उसको बाकी रखिए, गिर जाए तो फिर से कायम कर दीजिए। तो मालूम क्या पड़ा कि अगर अकाम युकीमो यानी अकीमों के बाद में कायम करो, इसके बाद में अगर ठोस और मादी और भौतिक चीज़ें हैं तो इसका मतलब कायम करना होगा, जारी करना होगा, बनाना होगा, और अगर इल्मी नज़री फिक्री एतकादी ऐसी चीज़ें हैं तो उसका मतलब है उन चीज़ों को ज़िंदगी में दाखिल करना लिया जाएगा।
तो दीन अकीमुद्दीन का मतलब है कि तुम जो है दीन को शामिल कर लो ज़िंदगी में, दीन पर अमल पैरा हो जाओ। तो इसका मतलब क्या होगा इस आयत का? इस आयत का पूरा मतलब ये होगा कि ए उम्मत मुहम्मदिया, तुम पर ये लाजिम करार दे दिया गया है, जैसे कि हजरत नूह पर लाजिम करार दे दिया गया था, और ए नबी कमा औहैना इलैक, जैसे हमने आप पर वही नाजिल की थी, और जैसे हमने हजरत इब्राहिम, हजरत मूसा और हजरत ईसा पर भी वही नाजिल की थी, उनको वसीयत की थी, अन नकीमुद्दीन, कि तुम दीन को कायम करो। इसका मतलब क्या है? दीन को नाफिज नहीं करना है, दीन को जारी नहीं करना है, स्टेट जो है दीन को अपनी मिल्कियत समझ करके इख्तियार कर ले और पूरे इंसानों पर जारी कर दे, स्टेट जो चाहे वो जारी कर दे, ये नहीं करना है, बल्कि उस दीन को ज़िंदगी में शामिल करना है। इसीलिए बहुत से उर्दू मुतर्जमीन ने जो है, तर्जमा करने वालों ने यहाँ पर मतलब लिया है कि दीन को इख्तियार कर लो, दीन को ज़िंदगी में शामिल कर लो, और जिन्होंने दीन को कायम करो कर भी दिया है, जैसे कि शाह वलीउल्लाह ने यही किया है कि दीन को कायम करो, उनका मतलब ये नहीं था कि तुम दीन को जारी करो जमात इस्लामी और इख्वानियों के मुताबिक, नहीं, उनका मतलब यही था कि तुम दीन को कायम करो, ज़िंदगी में कायम कर लो। मैं खुद कह रहा हूँ भाई, नमाज को कायम करो, कहाँ? अपनी ज़िंदगी में। तो नमाज को इख्तियार कर लो, नमाज को पढ़ो, नमाज की इकामत करो, नमाज को ज़िंदगी में शामिल कर लो, इसका भी यही मतलब है। और नमाज को कायम करो का मतलब यही है ना कि नमाज पढ़ो, नमाज को कायम करो। तो जमात इस्लामी ने बड़ी गलती की है कि उसने दीन को जो है एक मादी शय मान करके दीन की इकामत का हुक्म जारी कर दिया। दरअसल दीन कोई मादी या अकीमू जो है, जब किसी मादी शय से मुतालिक होगा तो वो, और फिर अकीमू में ये ताकत नहीं है, आप कहते हैं अकीमू, तुम इकामत करो, कायम करो, वजूब है इसके अंदर में, इसमें लुजूम है, इसमें फर्जियत है, इसमें वजूब है, इसमें ताकत है, ये वर्ब है अरबी का, अकाम अकाम अकामू युकीम युकीमान युकीमूना, इकामत जो है ये वर्ब है, और ये वर्ब जो है मालिक नहीं है, बल्कि जो चीज़ सामने है, गामदी ने भी यही जोर दिया है कि सामने जो इसका मफूल जो है, या अकीमों के बाद जो जो भी मफाइल आएंगे, जो कर्म होंगे, ऑब्जेक्ट होंगे, वो तय करेंगे कि वो जारी करने की चीज़ है कि नहीं। अगर ऑब्जेक्ट जो है तो दीन जो है ऐसी चीज़ नहीं है कि उसको जारी किया जाए। दीन तो अल्लाह के अहकाम व फरामीन का मतलब है, का नाम है, दीन को शामिल करना है, दीन जो है अल्लाह उसके रसूल के आमाल, उसके अहकाम व फरामीन का नाम है, और ये ठोस और मादी शय नहीं है कि इसकी इकामत की जाए, इसका इजरा किया जाए, इसको जारी किया जाए, इसको नाफिज किया जाए, नहीं। और गामदी ने जो है दो आयतें पेश की हैं, वो गामदी ने पेश की हैं, क्या वो हम खुद पेश करते हैं, बल्कि हम तीन हदीसें पेश करेंगे इंशाअल्लाह। उन्होंने कहा कुरान अजीम में जो है अकीमुद्दीन, दीन कायम करो, इसका मतलब है दीन को ज़िंदगी में शामिल करो। कुरान अजीम ने कहा अकीमुस्सलाह, नमाज को कायम करो, इसका मतलब क्या है कि नमाज को शामिल करो ज़िंदगी में, नमाज को पढ़ो, नमाज पर अमल करो, नमाज के अहकाम व फरामीन के मुताबिक उसको अदा करो, हैं। अकीमु आतुज़्ज़का, ज़कात को दो, ज़कात की इकामत का मतलब क्या है कि ज़कात के हुक्म पर अमल करो, अगर तुम साहिब निसाब हो तो ज़कात को दो। तो इकामत ज़कात का मतलब क्या है? ज़कात पर अमल करना है। इकामत सलात का मतलब क्या है? नमाज को शामिल करना है। ऐसे ही दी अकीमुद्दीन का मतलब है दीन को ज़िंदगी में शामिल करो। अकीमुस्सलाह, आतुज़्ज़का और अकीमुद्दीन का एक ही मतलब है, तीनों एक ही माना के अंदर में आते हैं। लिहाजा जिन लोगों ने जो है, तो और एक और दलील, हम फी सलातिहिम दाइमून, यानी वो लोग जो हैं मोमिनून, जो हैं मोमिनीन, वो अपनी नमाजों में दाइमून हैं, यानी हमेशा मुदावमत करने वाले हैं। अकीमुस्सलाह, नमाज पढ़ो, कैसे पढ़ो? दाइमून होकर के, है ना, दायमा यदूमो, दवाम है उसके अंदर में। यानी कुरान अजीम ने अकीमुस्सलाह कहा कि नमाज कायम करो, तो अल्लाह ने बता दिया कि कैसे करो। अल्लाह ने कहा कि मुसलमान कैसे होते हैं, हम फी सलातिहिम, और वो लोग मुसलमान जो हैं अपनी नमाजों में कैसे हैं, दाइमून, दवाम बख्श,
इख्तियार करने वाले यानी मुदावत करने वाले हैं, हमेशा पढ़ने वाले हैं। एक और मकाम पर है हम फी सलातहिम युहाफिज़ून, यानी वो मोमिनीन जो हैं अपनी नमाजों की हिफाजत करने वाले हैं, यानी तसलसल और तवारुस और तवारुद के साथ जो हैं नमाज को अदा करने वाले हैं। तो ये हम फी सलातहिम दाइमून, हम फी सलातहिम कहीं पर खाशिऊन आया है, डरने वाले हैं, हम फी सलातहिम युहाफिज़ून आया है, यानी ये नमाज के अंदर मुदावमत और नमाज की हिफाजत, नमाज को मुसलसल पढ़ना, ये वाज़े कर रहा है कि अकीमों का मतलब है ज़िंदगी में नमाज को शामिल करना। तो जब अकीमों के बाद में सलात आया है तो इसको इख्तियार करना है, अकीमों के बाद ज़कात आया है तो ज़कात देना है। यहाँ पर हम फी सलातहिम दाइमून, नमाज को दवाम से पढ़ना है, इन्हें मुदावमत इख्तियार करना है। हम फी सलातहिम युहाफिज़ून, वो अपनी नमाजों की मुहाफ़ज़त करने वाले हैं। मालूम क्या पढ़ा कि हमें दीन को इख्तियार करना है। अकीमुद्दीन का मतलब है कि दीन को इख्तियार करो, दीन पर अमल करो, दीन को ज़िंदगी में शामिल करो, ज़िंदगी में शामिल करके औरों को दावत दो। इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरा दीन जो है मुसलमान लोगों पर जो है थोप दें, उन पर मर दें, उन पर जब्र करें, इस्लामी स्टेट के मातहत उसको करार दे दें और फिर जैसा दीन वो समझे हैं वही दीन जारी करें। और ख़ास तौर से जमात इस्लामी और इख्वानी ये क्या करते हैं, ये शिर्क चल जाएगा, बादशाहत नहीं चलेगी अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत को बादशाहत के नाम से मौसूम कर दिया, वो नहीं चलेगी इनको। ईरान के उस काफिर की जो इमाम खुमैनी जो काफिर है, जो बेदीन है, जो बदज़ात है, जो सहाबा को गाली देने वाला है, जो शिया हैं हैं उनको काफिर नहीं बोलेंगे वो लोग। हमारी अम्मा को गाली बकने वाली कौम, सहाबा पर तबर्रा करने वाली कौम, ये जो हैं वो लोग हैं कि मौदूदी ने कहा कि सारी दुनिया में सबसे बड़ा इस्लामी इनकलाब जो है ईरान का इनकलाब है, और सबसे बड़ा मुनकलिब और सबसे बड़ा इमाम जिहाद वो इमाम खुमैनी है। आप सोचो कि जो ये दीन समझे हैं मौदूदी, इस दीन को ला नाफिज करने वाले हैं, उनके दीन में जो हमारी माँ को गाली बकने वाला है, जो सहाबा पर तबर्रा करने वाला है, जो मक्का और मदीना की ममलिकत को जो है तबाह बर्बाद करके शिया स्टेट में तब्दील करने का ख्वाब देखने वाला है, जो बदतरीन अकायद का हामिल है, जो मुसलमानों का दुश्मन है, उसके बारे में कहते हैं कि उसके ज़रिए जो इनकलाब आया है वो सारी दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी इनकलाब है। वो काफिर नहीं हैं, लेकिन डॉक्टर इसरार और इख्वानी, मैं जमात इस्लामी के बारे में नहीं कह रहा हूँ कि जमात इस्लामी ने ये बात कही है कि 90% मुसलमान काफिर है, लेकिन इसी फ़िक्र के हामिल और इकामत दीन के लफ्ज़ का इस्तेमाल करने वाले डॉक्टर इसरार साहब बोलते हैं कि 90% मुसलमान काफिर हैं, क्योंकि वो इस बातिल निज़ाम का हिस्सा हैं। साफ साफ कहा कि 50% 60% 60% 70% और 90% मुसलमान जो हैं काफिर हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इनके नज़दीक शिया काफिर नहीं हैं। कल्याण में मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा मस्जिद में झगड़ा करते हुए कि आप लोग जो हैं शियों को काफिर बोलते हैं, आप शियों को काफिर बोलते हैं, यानी काफिर नहीं है वो। और डॉक्टर इसरार साहब बोलते हैं कि जो इकामत दीन को नहीं मानता, अल्लाह की ज़मीन पर इस्लाम के सियासी निज़ाम को नहीं मानता, वो काफिर हैं, इसलिए कि उनकी नमाज जो है मुंह पर फेंक के मार दी जाएगी, उनका नमाज रोज़ हो हज ज़कात किसी लायक नहीं है, वो उनके मुंह पर दे मारा जाएगा, क्योंकि वो लोग जो हैं बातिल निज़ाम में जी रहे हैं, बातिल निज़ाम का हिस्सा हैं, और 90% मुसलमान काफिर हैं क्योंकि वो इस निज़ाम का हिस्सा हैं। तो इकामत दीन को न मानने वाले मुसलमान 90% काफिर हैं, हैं शियों को काफिर नहीं बोलते हैं आप। शिया जो है, जो मैं सबको नहीं बोल रहा हूँ, जो जिन शियों का बदतरीन अकीदा साबित हो जाए वही लोग काफिर हैं, मिन हैसिल कौम में नहीं बोल रहा हूँ। तो जिन जो शिया काफिर होने के मुस्तहिक हैं अपने अकीदे की रोशनी में, उन्हें तो कह रहे हैं वो काफिर नहीं हैं। और हिंदुस्तान के सुन्नी मुसलमानों को आप कह रहे हैं कि 50% 60% और 90% मुसलमान काफिर हैं। तो ऐसे लोग, और फिर
ना ये लोग शिरकी की मजम्मत करते हैं जमात इस्लामी के लोग इख्वानी, ना बिदअत की मजम्मत करते हैं, यानी लोगों को पूरे शिर्क और पूरी बिदअत के साथ कबूल करते हैं और बिल्कुल वैसे ही रखते हैं। हमने देखा है कि जो लोग जमात इस्लामी में शामिल हो गए वो आखिर तक अगर हनफी थे तो हनफी हैं, शाफ़ी हैं तो शाफ़ी हैं, मालिकी हैं तो मालिक, कभी भी वो कोशिश नहीं करते हैं कि उनकी हदीस और कुरान के मुताबिक उनके अकीदे की इस्लाह की जाए। उनके नज़दीक स्टेट जो है मुकद्दम है, वो चाहते हैं कि उनकी हुकूमत कायम हो जाए, हुकूमत के क़याम के बाद जो है वो खुद बदले नहीं, क्या बदलेंगे। मौदूदी साहिब जो हैं आखिर तक हनफी थे, इस्लाम में हनफियत है क्या? अल्लाह उसके रसूल की हुकूमत है, अल्लाह उसके रसूल की इताअत है, तो उन्होंने तो अभी और डॉक्टर असरार साहब जो है तसव्वुफ को मानते हैं, इख्वानी जो है बदतरीन सूफ़ी हैं, वहदतुल वजूद और वहदतुल शुऊद और अकीदे हुलूल और तसव्वुर शेख के कायल हैं। कब्रों पर बैठ करके कुतुब सैयद कुतुब जो हैं कब्रों पर बैठ करके मुराकबा करते थे, रूह से रूह लड़ाते थे, जी हाँ, और मज़ार में जा कर के वहाँ पर पूरा दिन गुजारते थे, मीलाद की महफिल करते थे और सूफियाना आमाल अंजाम दिया करते थे, जी हाँ, ये सैयद कुतुब और हसनुल बन्ना ये लोग जो हैं बदतरीन बिदात के हामिल हैं। हम आपको एक दिन पूरा वीडियो दिखाएंगे कि इनका अकीदा जो है बिल्कुल सूफिया, बरेलियों से कम नहीं हैं ये लोग। इनके नज़दीक शिर्क और बिदात की मजम्मत का कोई मतलब नहीं है, ये शिर्क और बिदात की मजम्मत नहीं करते हैं। हाँ, इस्लामी अगर बादशाहत के बारे में इमाम हजरत अमीर माविया को जो है कहते हैं कि उन्होंने बादशाह, वो बादशाह थे, बदतरीन इंसान थे, उन्होंने बादशाहत की है, वो जालिम थे, वो तागूत हैं, उन्होंने जुल्म किया है कि वली अहदी जो है जारी कर दिए अपने बेटे का नाम। तो जिन्होंने अपने दीन को ठीक नहीं किया है, जिनके अकीदे ख़राब हैं और जिनके नज़दीक जो है तसव्वुफ भी जायज़ है, तकलीद भी जायज़ है, शिर्क भी जायज़ है, बिदअत की कोई वैल्यू नहीं, करो तो कोई मतलब नहीं। अगर कोई बिदात की मजम्मत करता है तो कहते हैं कि तुम झगड़ा करते हो, शिर्क का खात्मा करता है कोई कहते हैं आप झगड़ा करते हैं मुसलमानों के बीच में, अरे क्या होता है, वो उनका दीन है। तो मैं ये कह रहा था कि जमात इस्लामी के लोग और इख्वानी लोग जो हैं पहले अपना दीन ठीक कर लें, पहले अपने दीनी तसव्वुरात की इस्लाह कर लें, पहले अपने दीन को ठीक कर लें, तौहीद की बुनियादों को उस्तवार कर लें, शिर्क और बिदात का मफहूम समझ लें और दीन के मफहूम को समझने में गलती की है। अकीमुद्दीन का मतलब दीन को जारी करना नहीं है, दीन को नाफिज करना नहीं है, बल्कि ज़िंदगी में दीन को दाखिल करना है, शामिल करना है। अल्लाह के रसूल ने हजरत मास को रवाना किया यमन की तरफ, क्या कहा? मुस्लिम की हदीस है कि ए मास, तुम वहाँ जाओगे तो तुम पहले उनको कलमा तौहीद की दावत देना, अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह के रसूल की रसालत पर यकीन करवा लेना, वो मान जाएँ तो नमाज़ पढ़वाना कि नमाज़ का हुक्म देना कि अल्लाह ने नमाज़ फ़र्ज़ की है, मान जाएँ तो रोज़े के बारे में बोलना कि रोज़े फ़र्ज़ किए अल्लाह ने, मान जाएँ तो बोलना कि ज़कात भी उनको देना है, मान जाएँ तो हज भी करना है। अल्लाह के रसूल ने हज़रत मास को हुक्म दिया कि तुम ऐसे इस्लाम को पेश करना, यानी आपने जो चीज़ें दी क्या थी, वो मादी शय नहीं थी बल्कि वो चीज़ें थी जिस पर अमल करना था, तो दीन को मान लेना, उस पर अमल करना, ये दीन की इकामत है। अकीमुद्दीन का मतलब है दीन को कायम करो का मतलब है दीन पर अमल करो, दीन को ज़िंदगी में शामिल करो। और अल्लाह के रसूल ने कहा कि बुखारी मुस्लिम कि अल्लाह के रसूल ने कहा कि इस्लाम की बुनियाद पाँच चीज़ों पर है, कलमा तौहीद, फिर नमाज की इकामत, रोज़े का अहतमाम, ज़कात का देना और हज का अहतमाम, यहाँ पर भी दीन यही है। और जिब्राइल आए थे, हदीस जिब्राइल में क्या है, जिब्रील आए थे अल्लाह के रसूल के सामने, एहसान क्या है, ईमान क्या है, तो ये तमाम हदीसें बतलाती हैं कि अल्लाह के रसूल ने जो जिसको दीन कहा है, जो जिसको इस्लाम कहा है, वो अल्लाह के अहकाम व फरामीन हैं, वो ठोस और मादी चीज़ें नहीं हैं कि उनको कायम किया जाए। डॉक्टर इसरार ने कहा कि तंबू जो है खड़ा नहीं तो खड़ा करना पड़ेगा, गिर गया तो फिर कायम करना पड़ेगा, तो तंबू एक मादी शय है, तंबू एक ठोस शय है, लेकिन अकीमू का मतलब जो है ये अफकार और आमाल और एहसास और एतकाद और नज़री इल्मी एतकादी ये चीज़ें हैं। और अकीमू का ऑब्जेक्ट अगर एतकादियात से मुतालिक हो और नज़री और बसरी चीज़ें हों तो वो जो है उसकी इख्तियार करने के माना में आता है, और सामने अगर ऑब्जेक्ट अगर उसका मादी हो, ठोस हो, तो इसका मतलब है उसको इकामत, उसको ठीक करना, उसको कायम करना के माना में आता है। लिहाजा हमारा ये मुतालबा है उन लोगों से जिन्होंने अकीमुद्दीन के सेंस में जो है
गलती की है और ये गलती एक को लगी है और सारी दुनिया में फैल गई है, लिहाजा हमें अपनी इस्लाह करना चाहिए। अल्लाह ताला हम सब को तौफीक अता फरमाए कि हम सब दीन सही को समझें, दीन को उसके मसादिर से और माखिर से समझें। एक बड़ी बात आखिर में ये बोलना है कि किस मुहद्दिस ने, किस मुफस्सिर ने, किन उलमा ने अकीमुद्दीन का मतलब ये लिया है? अकीमुद्दीन का ये मतलब किसी ने नहीं लिया है। मौलाना मौदूदी ने इसीलिए जब अबुल कलाम आज़ाद के सामने ये पेश किया तो अबुल कलाम आज़ाद ने पूरे फ़लसफे को गलत साबित कर दिया। कहा कि मौदूदी, आपने जो ख़्याल पेश किया है और जिस जमात की इकामत आप करना चाहते हैं, ये हम सब कर चुके हैं, आप ये मत कीजिए, ये काम मत कीजिए, आप ये काम न करें, क्योंकि आपने जो चीज़ें जो आप पेश करना चाहते हैं उससे एक ज़ालिमो जाबिर और काहिर निज़ाम पैदा हो सकता है, वो एक फैशिस्ट निज़ाम कायम हो सकता है, यानी उन्होंने मुसरत कर दिया था। तो ये रिवायत जो है मौदूदी साहब के बेटे की रिवायत है ये, और अबुल कलाम आज़ाद का फतवा समझ लीजिए इसको आप। लिहाजा जब बुनियाद ही गलत है और अकीमुद्दीन का सेंस ही गलत है, तो ये गलत सेंस है पूरे वर्ल्ड में फैल रहा है। अल्लाह ताला हमको इससे महफूज रखे। तमाम हाज़रीन से हम गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।